का शुक्र है यार, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह ने इतनी मुझे तौफीक दे दी कि यार होंडा सिविक ले रहा हूँ मैं, होंडा सिविक। यस, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। तो आज मैं एक चीज़ एक्सप्लोर करने जा रहा हूँ कि कुछ अर्सा पहले मैंने अपनी एक कंपनी चलाई थी, एक रियल एस्टेट की, और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं लाखों पैसे कमा रहा हूँ। एक और चीज़ मैं एक्सप्लोर करना चाह रहा हूँ कि मैं विद इन डेज़ इंशाल्लाह ना एक होंडा सिविक लेने जा रहा हूँ। और ये सिर्फ़ और सिर्फ मेरे माँ बाप की दुआएं और तुम लोगों का प्यार है कि यार अल्लाह ने मुझे इतना नवाजा है कि मैं आज अपने पैसों से होंडा सिविक ले रहा हूँ। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम सर। भाईजान पहले तो मैं ये बता दूं कि भाईजान ना तो मैं होंडा सिविक अभी फ़िलहाल ले रहा हूँ। ये छोटी सी वीडियो बनाने का मकसद, या ये छोटा सा तुम लोगों को बताने का मकसद ये था कि ऐसे हज़ारों लोग हैं जो कि यूट्यूब पे बैठे हैं और वो ये कह रहे हैं कि आई अर्नड 5 लाख पर मंथ। ठीक है यार, बड़े रियर है, सबको मैं गलत नहीं कह रहा। 100 में से 2 लोग हैं जो कि एक मंथ का 5-6 लाख रुपए कमा रहे हैं। पहली बात तो ये कि यार हम अपनी ज़ात को दूसरे के साथ कंपेयर करते हैं। अगर वो 2 लाख रुपए कमा रहा है तो मैं क्यों नहीं कमा रहा? तो भाई सबसे पहले तो मैं ये चीज़ तुम लोगों को बता दूं कि भाई मैं कुछ नहीं कमा रहा, ना मैं गाड़ी ले रहा हूँ। हाँ, मैं अपनी कंपनी चला रहा हूँ। हाँ, मैं अपना बिजनेस खुद कर रहा हूँ, ये सच है यार, सारा झूठ नहीं था। सिर्फ एक चीज़ तुम लोगों को बताना जो मैं चाह रहा था वो ये थी कि भाईजान आप लोग बहुत जल्दी लोगों से इंप्रेस हो जाते हो कि यार उसके पास गाड़ी है, उसके पास ये है, उसके पास ये है, कि यार मेरे पास भी आनी चाहिए, उसने क्या हाथ मारा है, फलाना टमकाना। मैं वो लंबी बहस पे नहीं जाता, वो लंबी डिबेट है। अच्छा, ये वीडियो बनाने का मकसद क्या है? वीडियो बनाने का मकसद ये था कि यार मैंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया था। अभी मैंने एक वीडियो बनाई थी, व्हाई डिड आई एम फेल्ड इन एफएससी, जिसके अंदर मैं एफएससी के अंदर फेल हुआ था। कुछ मसले मसाइल थे, वो मैंने शो किया, उस पर मैं शर्माया नहीं था, मैं उससे छुपा नहीं था, किसी कोने पे जाके नहीं बैठा था कि भाई मैं फेल हुआ। चीज़ बताई है ना, अपने फेलियर दिखा रहा हूँ ना मैं तुम लोगों को। बताने और दिखाने का मकसद ये है कि यार जो गलतियां मैंने की हैं वो तुम लोग ना करो। एनीवेज, उसके बाद मैंने एक वीडियो बनाई कि आई एम टोटली चेंज इन 2022, जिसके अंदर मैंने एक्सप्लोर कर दिया था कि यार एक मैंने छोटा सा बिजनेस स्टार्ट कर दिया। अब सर उसके बाद जो बड़े बड़े अक्लमंद और दानिशमंद लोग हैं, बाप के पैसों पे ऐश करने वाले, हैशटैग आप अयाश लड़के, वो उठे और सर उन्होंने कहा कि यार ये तो बच्चा है, तू एफएससी में फेल हो गया, तू कैसे बिजनेस चला सकता है? तो ये जो छोटी सी जो क्लिप बनाई है ना कि मैं लाखों कमा रहा हूँ और होंडा सिविक ले रहा हूँ, ये उन्हीं के लिए है। दुनिया में 3 तरह के तबके होते हैं। एक होते हैं रिच, जो कि बहुत ही ऊपर कमाते हैं, वो सोने का चम्मच लेके पैदा होते हैं, ठीक है, बाप उनका अमीर होता है, वो भी अमीर होते हैं। दूसरे नंबर पे होते हैं जी, या तीसरे नंबर पे, सेकंड में छोड़ रहा हूँ, तीसरे नंबर पे वो लोग होते हैं जी सर, जो होते हैं गरीब लोग, या तो उनकी बच्चे पढ़ के आगे निकल जाते हैं, तो या तो फिर वो रह जाते हैं। और तीसरे नंबर पे दूसरे नंबर वाले, ठीक है, ये ऐसे हैं, मिक्स हो रहा है काम, लेकिन ठीक है, पहला दूसरा तीसरा, पहला अमीर, तीसरा गरीब, और दूसरा है जी मिडिल क्लास फैमिली, जो कि हम लोग हैं। हमारे माँ बाप बहुत मेहनत करते हैं हमारे लिए, अपनी खुशियाँ छोड़ देते हैं सिर्फ हमारी खुशियों के लिए, तो हमारे पे डिपेंड करता है। हम वो लोग हैं जो खुद मेहनत करके आगे निकलते हैं, ठीक है। अब मैंने बिजनेस स्टार्ट किया, जो सबसे पहली रिजेक्शन मैंने फेस किया ना, वो तुम लोगों को बता रहा हूँ, जो सबसे पहली रिजेक्शन है, लोग क्या कहेंगे। ये 4 वर्ड्स हैं, लोग क्या कहेंगे। बाबा जी, ये आपको खत्म कर देता है वर्ड। अगर आप इस लफ्ज़ के पीछे रहोगे ना, तो सर आप कभी अपना बिजनेस रन नहीं कर सकते हो। आपको स्टेप्स लेने पड़ते हैं, अपनी ज़िंदगी के साथ कुछ फैसले करने पड़ते हैं, जो कि आपको खुद करने पड़ते हैं। कोई आपकी उंगली पकड़ के आपको बताएगा नहीं कि आपने ये करना है या वो करना है। अब मैंने एक स्टेप लिया, मैंने एफएससी की रिजेक्शन के बाद मैंने दोबारा पेपर दिए। वो खैर मामला मेरा अल्हम्दुलिल्लाह एफएससी मेरी क्लियर हो गई। बट उसके बाद मैंने अपने आप से सवाल किया कि यार मेरी ज़िंदगी का एम क्या है? क्या मैं इंजीनियरिंग करना चाहता हूँ, या मैं 4 साल की डिग्री लेके किधर जॉब के लिए अप्लाई करना चाहता हूँ? मुझे बाद में समझ आई कि यार देखो, मैं गुलामी वाला बंदा तो हूँ नहीं, तो मैं अपना बिज़नेस ही चलाऊँगा ना। फिर मुझे एहसास आया कि यार क्यों ना मैं स्टडी के साथ-साथ भी तो बिज़नेस कर सकता हूँ अपना। अच्छा यार, मेरा एक दोस्त है रियाज़, जिसका नाम है, बहुत से लोग उसको जानते हैं, और जो नहीं जानते भाई वो अब देख लीजिएगा पिछली वीडियोज़ में। अच्छा, अब हमने क्या किया कि सर सबसे पहले तो हमने अपनी कंपनी चला ली, रियल एस्टेट की रजिस्टर करवा ली। अब हमने क्या कि यार अब क्या किया जाए जो कि हमारे ना काम चल जाए यानी। अच्छा, अब हमने क्या किया कि यार अगर हम हॉस्टल्स बनाते हैं, लड़कों को देते हैं, तो हमारा जो हर महाना है वो काम हमारा चल पड़ेगा। तो हॉस्टल बनाने के लिए हमने कुछ फ्लेक्सीज बनवाई, और वो फ्लेक्स मैं सर बजाते खुद यूनिवर्सिटी फुकाड़ा है, हमारे उकाड़ा की यूनिवर्सिटी है, उधर मैं गया लगाने। उधर बहुत से लोग थे जो कि मेरे जानने वाले थे। अब मैं ये 4 वर्ड्स अगर अपने ज़हन नशीन कर लेता कि लोग क्या कहेंगे, तो सर मैं हथौड़ी लेकर, किल लेकर मैं वो फ्लेक्सी नहीं लगवा सकता था। हाँ, मैं किसी को 500-600 रुपये दे के वो फ्लेक्सीज लगवा सकता था, बट मैं खुद गया हूँ लगाने। अब सीन ये है, हालत बड़ी ख़राब सी है। ये फ्लेक्सीज हैं जो कि मैं अपने
हॉस्टल हमने एक खोला है, मैंने मेरे दोस्त ने मिलकर वो लगा रहे हैं। तो ये यूनिवर्सिटी फुकाड़ा जिधर हम आए हुए, ठीक है। अब इस यूनिवर्सिटी में मेरे बहुत से दोस्त हैं जो कि इधर पढ़ते हैं। अगर मैं ये सोचने लग पड़ूँगा कि यार वो मुझे इधर देख रहे हैं कि मैं काम कर रहा हूँ, तो फिर मेरे साथ क्या होगा, मेरी इज़्ज़त नफ्स तो ख़त्म हो जाएगी। तो जब तुम लोगों ने काम करना है ना, तुम लोगों ने ये नहीं सोचना कि यार मुझे लोग क्या कहेंगे देख के। तो कहेंगे यार कितना पागल है, थोड़ी लेके फिर रहा है। लिटरली स्पीकिंग मैंने मास्क नहीं पहना हुआ, मैं उन लड़कियों और लड़कों के बीच में फिर रहा हूँ जो कि मुझे जानते हैं और हथौड़ी पकड़ के, क्योंकि मुझे पता है मैं अपने बाप के पैसों पे ऐश नहीं कर रहा, मैं खुद मेहनत कर रहा हूँ। और ये मेरा जिगर है रियाज, आई लव यू। ये सब क्या देखना पड़ रहा है, अच्छा है मैं अंधा हूँ। सर अब दूसरी चीज़ ये आ जाती है सर, डिग्री वर्सेस स्किल। भाई ये डिग्री और स्किल ये दो अलग-अलग चीज़ें हैं। हम क्या कहते हैं, इसको कंपेयर कर देते हैं, ठीक है। और ये बात नहीं है कि जो बंदा डिग्री नहीं लेता वो बंदा पैसे नहीं कमा सकता, ये चीज़ गलत है। और ये भी चीज़ गलत है कि जो बंदा डिग्री कर लेता है वो बिजनेस नहीं चला सकता। हम क्या करते होते हैं, हम सर ये कहते हैं जी कि आप अगर डिग्री ले लेते तो आपको स्किल की ज़रूरत नहीं। और सेकेंड चीज़ जो हमारी सबसे पाकिस्तानी और सबसे गंदी आदत है, बुरा नहीं मानना, वो सबसे पहले ये तो हम 25 साल तक कुछ नहीं कमाते, पढ़ते रहते हैं और 26-27 साल की उम्र में हमें जाके समझ आती है कि यार आई हैव नो एक्सपीरियंस, क्योंकि मैंने कोई काम तो किया ही नहीं किधर जाके, तो मैं सिर्फ पढ़ा हूँ। मैंने ये स्टेप क्यों उठाया, सिर्फ इसी वजह से लिया कि अगर मैं कोई डिग्री करता हूँ, यानी व्हाटएवर कोई भी डिग्री मैं करता हूँ, तो यार तब तक मेरे पास कोई ना कोई एक्सपीरियंस तो होगा ना। मैं मार्केट में चला गया हूँ, कोई नाम तो बन जाएगा ना मेरा। पहली चीज़ तो यही देख ली जाती है कि अगर मैं कंपेयरिंग करना स्टार्ट कर देता और मैं ये देख लेता कि यार मैं एक व्लॉगिंग चैनल स्टार्ट कर रहा हूँ, तो क्या मेरे पास कैमरा है, क्या मेरे पास अच्छा माइक है बोया का, या मेरे पास कोई बड़ा गिम्बल है। मैंने ये चीज़ें नहीं देखी, बिकॉज मुझे पता था जो मैं चीज़ कर रहा हूँ वो ठीक है, एक ना एक दिन मैं उस स्टेप पे पहुंच जाऊंगा जहां मैं अपने आप को पहुंचाना चाहता हूँ। जरूरी नहीं होता कि आपके पास अच्छा कैमरा हो या कोई महंगा ट्राइपॉड हो। एक मोबाइल है जिससे मैं वीडियो बना रहा हूँ, और ये है वो ट्राइपॉड जो मेरी जान भी है, बस जान ही है। और दूसरी चीज़ है कि अगर हर डरमियाँ छोड़ दो, तुम अगर ये कहोगे कि यार आज नहीं कल को बिजनेस स्टार्ट करूंगा, परसों अब्बू से इजाज़त लूंगा, भाई अगर आप आज नहीं ना कुछ कर सकते तो आप कल भी कुछ नहीं कर सकते हो। टिप तुम लोगों को दे रहा हूँ कि भाईजान बाप के पैसों पे ऐश करना छोड़ दो, ठीक है। उन लोगों को देखना छोड़ दो जो लोग बाप के पैसों पे होंडा सिविक लेके फिर रहे हैं और ऊपर लिखते हैं फील प्राउड। तो उससे अच्छा है तुम लोग अपनी मेहनत से ना एक साइकिल ख़रीद लो, ठीक है। बारिश हो रही है, खुश रहो, आबाद रहो, पैसा कमाओ।